हरे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल गार्डनिंग एंड मी पे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ मूंग की दाल। जो ये मेरे पक्षियों को डाले थे कुछ दाने और ये इधर उधर ले गए और उसमें से प्लांट्स ग्रो हो गए। मैंने इन्हें कलेक्ट करके एक प्लास्टिक के पॉट में लगाया और डेली वाटरिंग करी इसमें से, और मैंने देखा इसमें से मूंग की दाल निकली है, तो मैं आपके सामने शेयर करी है। ये ऐसे ही हमारे जीवन में कुछ चीज़ें अनचाही आ जाती हैं और हम बड़े परेशान हो जाते हैं कि हम क्या करें। हमें अपनी मनचाही वस्तु नहीं मिलती तो हम ईश्वर को कोसने लगते हैं। अगर हम उसे जो अनचाही वस्तु हमें मिली है उसे सच्चे दिल से अपना लें तो देखिए वही हमारे जीवन में चमत्कार करती है और हमें निराशा से हटाकर आशा की ओर ले जाती है। तो आप सब, अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।